एजुकेशन जरूरी नहीं है यार। किसने ये बात बोली? मैं उसकी गुस्सा आ रहा है। तो तुम्हें क्या मतलब सिर्फ बच्चे निकालना है या फिर उससे पहले का प्रोसेस पसंद है? क्या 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 कहना चाहती हो? भाई 9 महीने इज वेरी मेरे टिपिकल। बच्चे को ऐसा, यार मुझे पढ़ना बहुत मुश्किल काम लगा है। मतलब मैं चाहती हूँ मैं मेरी शादी हो, मैं हाउस वाइफ हूँ। तो वो तो तुम वैसे मतलब भी मेरा एक बन अदर ही शौहर जाओगी। हो, वो ऑफिस जाए, मैं उसका इंतजार करूँ, उसके लिए खाना बनाऊं, मेरे सास ससुर हूँ, मैं उनका ख्याल रखूँ, मेरे बच्चे हूँ, मेरे स्कूल भेजूं। फुल ऐसा काम पसंद है। फुल फुल वाइफ मटेरियल हो यार तुम फिर तो। हाँ, पढ़ना आसान काम नहीं है। अगर पढ़ रही हूँ, पढ़ूंगी, लेकिन मैं हाउस वाइफ बनी। समझ गया। फुल घर गृहस्थी वाले काम है तुम्हारे, कोई नहीं। हाँ। तो कुछ है भी रिलेशनशिप